के ऊपर। साल 2018 के बाद काउंसिल ऑफ गुजरात के चुनाव होंगे 28 मार्च को। गुजरात भर में से 90 उम्मीदवार होंगे मैदान। प्रसार पालिका की बेदरकारी आई सामने, पालिका के वाहन जर्जरित अवस्था में। गर्मी के मौसम की शुरुआत में पहले ही बस्तर शहर तड़प रहा है पीने के पानी के लिए। अब समाचार विस्तार से। बार काउंसिल ऑफ गुजरात की 28 मई को होने वाले चुनाव को बस्तर जिले के 2 उम्मीदवार मैदान में। 25 सभ्यों के चुनाव के लिए गुजरात भर में से 90 उम्मीदवार हाल मैदान में हैं। साल 2018 की 28 मार्च को होने वाली बार काउंसिल ऑफ गुजरात के चुनाव में प्रमुख, उपप्रमुख, सेक्रेटरी के पद के लिए 25 सभ्यों में से 90 उम्मीदवारों मैदान में उतरे हैं, जिसमें वलसाड जिले के 2 उम्मीदवार पीडी पटेल और रशीद ए शेख ने उम्मीदवारी फॉर्म भरे हैं। वलसाड जिले के कुल 717 वकीलगण वोटिंग करेंगे। पार्टी वापी कपराड़ा के मिल के 219 वकीलगण पार्टी कोर्ट में वोटिंग करेंगे, जबकि वलसाड की कोर्ट में वलसाड धर्मपुर कपराड़ा मिला के कुल 433 वकीलगण वोटिंग करेंगे और उमरगांव कोर्ट में 65 वकीलगण वोटिंग करेंगे। कुल 717 जिले के वकीलगण अपने कीमती मत का उपयोग करेंगे। चुनाव की समग्र जानकारी पार्टी के सीनियर वकील दिनेश शाह, निरंजन देसाई, भरत भाई पटेल, महेश भट्ट आदि ने दी थी। पार्टी कोर्ट में चुनाव अधिकारी के तौर पर कीर्ति भाई राजपूत और बलवंत भाई भंडारी दोनों अपनी फर्ज निभाएंगे होने का दिनेश भाई शाह ने बताया। બાર કાઉન્સિલ ઓફ ગુજરાત એ સમગ્ર ગુજરાતના વકીલોનું પ્રતિનિધિત્વ ધરાવે છે। બાર કાઉન્સિલ ઓફ ગુજરાતની ચૂંટણી 28 માર્ચના દિવસે રાખવામાં આવેલી છે। આ વર્ષે કુલ્લે 99 ઉમેદવારો ઊભા રહેલા છે, જેમાં 25 ચૂંટણી થવાની છે અને તે ચૂંટણીમાં વલસાડ જિલ્લામાંથી 2 એડવોકેટો એ ઉમેદવારી કરેલ છે। એક પ્રવીણભાઈ પટેલ, પીડી પટેલ અને બીજા છે રશીદ શેખ, 2 એડવોકેટોએ વલસાડ જિલ્લામાંથી ઉમેદવારી કરી છે। એ સિવાય સમગ્ર ગુજરાતમાંથી એટલે સુરત, ત્યારબાદ નડિયાદ, અમદાવાદ એમ દરેક શહેરોમાંથી ઉમેદવારી કરેલી છે। દરેક વકીલને 25 વોટ આપવાનો અધિકાર છે। આ ઇલેક્શનની ચૂંટણીની પ્રક્રિયામાં પ્રેફરન્શિયલ વોટ આપવાનો રહે છે, એટલે કે આપણે 25 ઉમેદવારોને પસંદગીનો ક્રમાંક આપવાનો હોય છે। જે ઉમેદવાર આપણને ગમતો હોય એને 1 નંબર આપવાનો હોય છે, બીજાને 2 નંબર આપવાનો, ત્રીજાને 3 નંબર, એ રીતે આપણે 25 નંબર સુધી ઉમેદવારનો ક્રમાંક આપી શકીએ છીએ અને ત્યારબાદ 1 ક્રમાંક મુજબ ચૂંટણી કરવામાં આવે છે અને જેનો ક્રમાંક 1 નંબર હોય તેને ચૂંટાયેલો જાહેર કરવામાં આવે છે। ત્યાર પછીથી જેનો બીજો નંબર હોય તેની એ રીતે ગણતરી કરવામાં આવે છે અને એને માટે અલગ જ વ્યવસ્થા ચૂંટણી ગણતરી માટે રાખવામાં આવેલી છે અને એ ગણતરીની પ્રક્રિયા પણ ઓછામાં ઓછા 5-6 દિવસ ચાલે છે અને એ ચૂંટણીમાં 25 ઉમેદવારો નક્કી થયા બાદ એ લોકો ચેરમેન, કો ચેરમેન અને સેક્રેટરીની નિમણૂક કરે છે। બસ્તર નગરપાલિકા કી બડી બેદરકારી આઈ સામને, તંત્ર દ્વારા જલ્દ કાર્યવાહી કી જાય એસી ઉઠી હૈ લોકમાં। બસ્તર નગરપાલિકા કી બેદરકારી બહાર આઈ હૈ। स्वच्छता अभियान दौरान शहर में से कचरा उठाते वाहन जर्जरित हालत में पालिका में नजर आ रहे हैं। शहर में इस वाहनों जैसी हालत में है, उसी हालत में ही घूम रहे हो। कोई अघटित घटना बन जाए तो उसके जिम्मेदार कौन, ये प्रश्न भी खड़ा हो रहा है। दूसरी ओर शहर में सफाई के लिए लाया गया मशीन भी पिछले कई समय से धूल खा रहा है, तो वलसाड नगर पालिका इस बाबत पर अपनी सफाई देती नजर आई है। वलसाड पालिका के नए प्रमुख अपनी सफाई देते नजर आए तब पालिका की बेदरकारी सामने आई है और इस वाहनों के पीछे का खर्च मात्र कागज पर ही दिखाई दे रहा है, तो इस बाबत पर तंत्र द्वारा ध्यान दिया जाए ऐसी लोकमांग उठ रही है। Thank you.
વલસાડ નગરપાલિકામાં આરોગ્ય શાખવા દ્વારા સફાઈ અભિયાન માટે પૂરી તાકાતથી કામ કરી રહી છે નગરપાલિકા અને નગરપાલિકાના કર્મચારીઓ. ડોર ટુ ડોર ડેઈલી કચરા કલેક્શનનું કામ પણ ખૂબ જ સરસ રીતે થઈ રહ્યું છે અને શહેરમાં કામદારો થકી સફાઈ પણ સારી રીતે અને સુવ્યવસ્થિત થઈ રહી છે. આમાં કેવું છે કે જે ટ્રેક્ટરો છે એ કચરા માટેના હોય છે અને એમનો વપરાશ પણ થોડો વધારે રહેતો હોય છે અને એને નગરપાલિકા તરફથી નિયમિત એને કેવા વ્યવસ્થિત પણ કરી દેવામાં આવે છે અને વ્યવસ્થિત રીતે કચરો કલેક્શન કરી લે છે. એ જે બ્રશિંગ મશીન છે એના દ્વારા આપણે નગરના જે પ્યોર બ્લોકના રસ્તાઓ છે, ડામરના રસ્તાઓ છે, એના માટે જે વધારે પડતી ધૂળ જામી જાય છે એને ધૂળ કાઢવા માટેના આપણે ઉપયોગમાં લઈએ છીએ અને એ કાર્યરત પણ હતું. મશીન લગભગ અમને થોડું બગાડ આવ્યો હોવાથી થોડું બંધ છે અને રિપેર કરીને તાત્કાલિક કામમાં લેવાશે. સમગ્ર ગુજરાત ગરમી કી મોસમ કી શરૂઆત સે પહેલે હી પીને કે પાણી કે લિયે તડપ રહા હૈ તો ઉસમે બલસાડ જિલ્લા ભી બાકાત નહીં હૈ. गर्मी का मौसम आते ही बलसाड़ शहर में अबरमा डैम में पानी का संग्रहित जत्था कम होने लगता है और बलसाड़वासी पीने के पानी के लिए तरसते हैं, तो ऐसी स्थिति अब बन रही है. तो बलसाड़ पालिका लोगों को पानी पहुंचा रही होने की बात कर रही है. बलसाड़ शहर में कई क्षेत्रों में पीने का पानी एक टाइम पालिका दे रही है, तो कई क्षेत्रों में पालिका टैंकरों के जरिए पानी पहुंचा रही है. तो खास बात करें पालिका के वार्ड नंबर 10 की तो उनके आसपास के कई क्षेत्रों में पानी के लिए लोग तड़प रहे हैं और एक टाइम भी पानी नहीं मिल रहा है और जो मिलता है उसमें भी समस्या आते गंदा पानी पीने के लिए वो लोग मजबूर बन रहे हैं. बलसाड़ शहर के पास औरंगा नदी के पास आए डैम में पानी काकरापार में से आता है. काकरापार डैम से पानी आते बलसाड़ तक 20 दिन लग जाते हैं, जिससे बलसाड़ के डैम में पानी का स्रोत कम होने से शहर के लोगों को परेशानियां भुगतनी पड़ रही है. तो गर्मी की मौसम की शुरुआत में ही जो बलसाड़ की हालत इस प्रकार की है तो आगे पूर्व जोश की गर्मी बाकी है, तो पालिका लोगों को पीने का पानी कैसे पहुंचाएगी ये देखना रहेगा. અરે વસ્તુ પકડી નું ભરો પેલો કાબો. હા એમ બસ ખાલી ખાલી આવી
ખાલી રહી ગયા. મોડું પાણી આપ્યું, પાણી મોડું આપ્યું, પૂરું નહીં આપ્યું. ન્યૂઝ છે. પાણી આવતું નથી, હરતાળી બારી ખોડેલ છે તેમાં પાણી નહીં આપે. એમાં આપે કે ગમે ત્યારે આપે, ગયે ટાઈમ આપે, એ કોઈને માલામાં જ નહીં પડે. ગમે ત્યારે પાણી આપે, જો 1.5 કલાક નહીં આપે. એમાં અમે બચાવીએ કે અમે પીએ કે ખાઈએ કે નાહીએ ધોઈએ કે શું કરીએ, એટલું પાણીમાં એ પાણી પી પીને આ બોરિંગનું આવું ડવું જઈ તે 1 કલાક ખેંચે ત્યારે તે જઈ આવે તે હોય એટલું ડવું એવું પી પીને માંડ્યા પડ્યા. બરાબર કોયરા ટોયરા બરાબર દવાખાને જઈ જઈને હવે જરાક આરામ પડ્યું છે. પાણી આવે 1.5 કલાક, એવું ખાલી 15 મિનિટ એ સવાલ બેન આવે. હાલમાં પાણી કેટલાથી કેટલા ટાઈમ ચાલુ હતું? હમણાં આ 10-15 મિનિટ ચાલુ રહ્યું ને બંધ થઈ. પાણી ક્યાં ભરાયું હતું ખાલી રહ્યું, હવે આખો આવે ને શું કરવા દેવા પડે. હાલે અત્યારે આપણી વલસાડ નગરપાલિકા એક સમય પાણી આપી રહી છે, કારણ કે આગલું જે રોટેશન હતું એ પછી લગભગ મહિના જેવો ગેપ છે, અને હવે નેર ખાતાની માહિતી પ્રમાણે આવતું રોટેશન 4-4 પછી આવનારું હોય. આપણે એક સમય પાણી આપી રહ્યા છે નગરજનોને, અને દિવસમાં એક જ વાર એટલે કે 24 કલાક એકવાર પાણી આપણે આપી રહ્યા છીએ. આથી લગભગ લાઈનો ખાલી રહી એટલે પ્રેશરનો થોડો તકલીફના લીધે કદાચ અંતરિયાળ વિસ્તારોમાં થોડું પ્રેશર ઓછું મળી રહ્યું હોય એવું લાગે છે, પણ ત્યાં પણ અમે ટેન્કરો વડે અને પાણી પૂરું પાડી રહીએ. ડેમનું લેવલ છે હમણાં 12.5-12.5 ફૂટ જેવું પાણી છે ડેમમાં, પરંતુ 4-4 પછીનું રોટેશન આવે એ પછી આપણે બીજો નિર્ણય લઈ શકીએ. મુંબઈ સે વિદેશ જાને કી ફિરાક મેં પ્રેમી કે સાથ યુવતી કો ઝડપ લિયા ગયા થા, ઉસી પ્રકરણ મેં કોર્ટ ને આરોપી કો દિયે 6 દિન કે રિમાન્ડ. મુંબઈ સે વિદેશ ભાગને કી ફિરાક મેં પ્રેમ પ્રકરણ મેં યુવતી કે પતિ ને યુવતી પર ઓર ઉસકે પ્રેમી પર 98 લાખ કી માતબર રકમ કી ચોરી કી શિકાયત બલસાડ પોલીસ સ્ટેશન મેં દેતે જિલ્લે ભર મેં ચકચાર મચી હૈ. બલસાડ પોલીસ ને દોનો પ્રેમીઓ કો ઝડપ કર બલસાડ કોર્ટ મેં પેશ કિયા ગયા ઓર પોલીસ ને શેષ રકમ કે લિયે રિમાન્ડ કી કોર્ટ કે પાસ માંગ કી હૈ. તો દૂસરી ઓર ઉલ્લેખનીય હૈ કે સલમાન ખુદ દુબઈ મેં કઈ લોગો કે સાથ જુડા હુઆ હૈ ઓર ઉસકી પ્રેમિકા કો દુબઈ ઘુમાને કે બહાને સે વો બેચ દેને વાલા થા. સલમાન દુબઈ કે કઈ લોગો કો પૈસે સે યહાં કી સ્વરૂપવાન યુવતીઓ કો ફસા કે દુબઈ મેં બેચ દેતા હૈ. તો બલસાડ જિલ્લે મેં ચલ રહી ઇસ બાત પર પોલીસ ગહરી તપાસ શરૂ કરતી હૈ. તો સલમાન યહાં સે કિતની યુવતીઓ કો ફસા કે દુબઈ બેચી હૈ વો બહાર આ સકતા હૈ. સલમાન ઇસ પ્રેમિકા કો ભી દુબઈ મેં બેચને વાલા થા ઓર વો ભી 2 કરોડ મેં, પર દુબઈ જાને સે પહેલે હી મુંબઈ એરપોર્ટ સે વો લોગ પકડે ગયે થે. બલસાડ કી કોર્ટ મેં પેશ કરતે આરોપી સલમાન કો 6 દિન કા રિમાન્ડ કોર્ટ ને દિયા હૈ.
और उसकी प्रेमिका को जमीन पर मुक्त किया है। पार्टी में कक्षा 10 और 12वीं की बोर्ड की परीक्षा शांतिपूर्ण माहौल में हुई संपन्न। माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक शाला गुजरात बोर्ड द्वारा मार्च 2018 की पार्टी में विविध स्कूलों में सोमवार से कक्षा 10 और 12 की बोर्ड की परीक्षा शुरू हुई थी, जो शुक्रवार के दिन शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हुई थी। चोरी का एक भी केस नहीं बना होने का पार्टी डीसीओ बीआरजेपी शिशु मंदिर स्कूल के संचालकों ने बताया। समग्र कक्षा में पेपर सरल रहते परीक्षा देके बाहर आते विद्यार्थियों के मुख पर खुशी देखने को मिली थी। આજનું પેપર પણ સંસ્કૃતનું હતું, તે પણ ઘણું સારું ગયું છે, પરંતુ ગણિતનું પેપર થોડું હાર્ડ લાગ્યું હતું, તે પણ મેં સારી રીતે લખ્યું હતું. હું આશા રાખું છું કે મારા ધોરણ 10માં મારા રિઝલ્ટમાં 60થી વધારે ટકા આવશે એવી શક્યતા છે. અમે સ્કૂલમાં બેસ્યા હતા ત્યારે પાણીની સુવિધા હતી અને ઘણી બધી સુવિધા હતી. ક્લાર્કો વારંવાર આવીને પાણી માટે પૂછતા હતા અને ઘણી બધી સુવિધા હતી. અત્યાર સુધી બોર્ડ આવી છે પણ સ્કૂલમાં એક પણ કેસ પકડવામાં આવ્યો નથી. મેં પકડાયો હશે તો બી પણ મેં જોયું નથી. દસમાં ભણું છું, મારા બધા જ પેપર સારા ગયા છે અને આજનું પેપર પણ સારું ગયું છે, પરંતુ ગણિતનું પેપર હાર્ડ હતું તો પણ મેં સારી રીતે લખ્યું અને મને મારી એવી આશા છે કે મારા 60ની ઉપર માર્ક્સ ટકા આવશે. અને શાળામાં ઘણી બધી વ્યવસ્થા પણ હતી, પાણીની પણ હતી, વારે વારે ક્લાર્કો આવીને પાણી વિશે પૂછતા હતા, એવી રીતે ઘણી બધી વ્યવસ્થા હતી. પરંતુ સ્કોડવાળા એક પણ આવ્યા છે પરંતુ એક પણ જણને પકડ્યા નથી. જો પકડ્યા હશે તો મને ખબર નથી. હેરમ્મા ઇન્ડસ્ટ્રીઝ લિમિટેડ ઓર રત્નદીદી ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટ કે સહયોગ સે વાપી વીઆઈ મે 2 દિવસીય CSR કાર્યક્રમ રખા ગયા હૈ. વાપી સ્થિત હેરમ્મા ઇન્ડસ્ટ્રીઝ લિમિટેડ ઓર रत्ननिधि चैरिटेबल ट्रस्ट मुंबई के सहयोग से वापी वीआईए हॉल में दिनांक 22 और 23 मार्च को 2 दिवसीय CSR कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कार्यक्रम का आयोजन किया गया था. मुख्य मेहमान के तौर पर प्रांत अधिकारी MB प्रजापति, वीआईए प्रेसिडेंट चंद्रकांत पंड्या, जिला पंचायत प्रेसिडेंट बलसाड के जीतूभाई टंडेल, हेरम्मा इंडस्ट्रीज़ के CMD SK सेट्टी, RK सेट्टी, GPCB वापी के RO BR गजर आदि उपस्थित रहे थे. कार्यक्रम में दिव्यांगों को निशुल्क व्हीलचेयर, कृत्रिम हाथ पैर और कान के मशीनों का वितरण किया गया था. पहले दिन बड़ी संख्या में दिव्यांगों और अभिभावक उपस्थित रहे थे. कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए हेरम्मा इंडस्ट्रीज लिमिटेड के सभ्यों ने जहमत उठाई थी. मैं अनुरोध करता हूँ अपने प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जो यहाँ पर उपस्थित है आप सभी को धन्यवाद. हमारे भारतीय संस्कृति शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धर्मम संपदा सत्युद्धि विना साय दिवसम दिवमे हरतु पापम दिवा ज्योतिर्नमः. Thank you.
मैं सभी अतिथिगण को निवेदन करता हूँ, मैं अभी श्री शरद भाई टक्कर को सम्मानित करने के लिए अनुरोध करता हूँ श्री माधव रायकर साहब को, उनको पुष्प देके पता है स्टोन में से उसको पॉलिश किया जाए और ये पॉलिश करने का काम और उसके साथ काफी अच्छा सहयोग बनता है और ये अच्छा कार्य आज तुषार उसकी मम्मी के हाथ में पार्टी पकड़ा दी चलेगा। पढ़ो क्या ऐसे ही डायमंड को हमारी कंपनी सी एस आर एक्टिविटीज़ के लिए लास्ट 6-7 साल से काफ़ी कुछ काम कर रही है। जिस आज जो एक्टिविटी जो अंदर चल रही है, दिव्यांग लोगों को आर्टिफिशियल लिम्स है, उसके बाद में लेग्स है, प्रोस्टेटेड लेग्स है, हियरिंग एड्स है, ये जो सब चीज़ें हैं ये हम लोग फ्री ऑफ चार्ज डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। ये साल में टोटल 851 लोग इसमें शामिल है। इसका स्क्रीनिंग कैंप ऑलमोस्ट 2 महीना पहले चालू हुआ था और 3 अलग अलग जगह पे रखा गया था और उससे लास्ट ईयर ये सेम एक्टिविटी हम लोगों ने की थी और 350 के आसपास लोगों को हम लोगों ने वो टाइम पे मदद किया था। हिरम्बा इंडस्ट्रीज़ का लिमिट की तरफ से हमने हर साल कंटिन्यू 5 साल से हमने सीएसआर प्रोग्राम एक्टिविटीज़ चालू किया है और इस साल जो है सबसे ज़्यादा इन्हें कपराड़ा डिस्ट्रिक्ट और पार्डी और वापी से करीब 1000 के ऊपर जो लाभार्थी लाइक व्हील चेयर हो, लिम्स हो, लेग्स हो, हाथ हो और कान के मशीन हो, सब हम लोगों को प्रोवाइड कर रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट में कंपनी का। और दूसरे के यहाँ से हमारा मुख्य मेहमान और ये है कि प्रजापति सर है और इंडस्ट्रीज़ के डायरेक्टर है, इंडस्ट्रियल सेफ्टी के डायरेक्टर आए थे, हमारा कंपनी के चेयरमैन और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे और कंपनियों का सभी वापी इंडस्ट्रीज़ के प्रेसिडेंट थे, वीआईए के सेक्रेटरी थे और बाकी डायरेक्टर्स बहुत गणमान्य व्यक्ति प्रेजेंट थे। और हाँ, मेंटेनेंस नहीं है, वो लोग आ जाते, हम लोग तो बाद में जैसे हम हर साल रखते वो लोग रिप्लेस कर सकते हैं अगर किसी को भी चाहिए तो। और हाँ, ये तो ऐसा नहीं कि ऑलमोस्ट, हाँ अगर वो छोटा बच्चा अगर बड़ा हो गया तो
तो हम लोग चाहिए तो उन लोग को हम लोग रिप्लेस करके हर दो साल में हम लोग ऐसा ये करें, नेक्स्ट कैंप में करेंगे, तभी उन लोग को कुछ भी तकलीफ होगा वो लोग आके रिप्लेस कर सकते हैं, और उनको जैसे नया चाहिए तो नया हम करके उन लोगों का हम ये कर देंगे। लाभार्थी ज़्यादा से ज़्यादा कपराड़ा जो ये है तालुका है वहाँ से बहुत सारे लाभार्थी हैं, वहाँ का लोग है और पार्टी से, और अपना वापी शहर में थोड़ा कम है लेकिन बाकी कपराड़ा डिस्ट्रिक्ट में बहुत ज़्यादा है। इसमें ये जो कार्यक्रम हम लोग अभी हर साल करते आ रहे हैं और आगे बढ़ के और भी इसको और अच्छे से करना चाहते हैं, और इसमें सभी लोगों को इन्वॉल्व करके हमारा जो कार्यक्षेत्र है वापी और इसका आसपास के सभी ये सारे जिले के अपना वलसाड़ जिले के गांव-गांव के लोगों को थोड़ा कुछ राहत हम देना चाहते हैं, और लोगों का पीड़ा हम समझते हैं, और इसमें जो जो हमसे हो सकता है कंपनी की तरफ से और हमारे तरफ से पूरे दिल से हम लोग इसको कार्यगत करना चाहते हैं। इसमें कंपनी के साथ रत्ननिधि करके एक NGO हैं, वो लोग जुड़े हैं, क्योंकि हम लोग तो धनराशि दे सकते हैं और बाकी सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, उसको कार्यगत करने के लिए जो रत्ननिधि का हम लोग हेल्प लिए हैं, जो NGO है, और दो साल से वो हमारे साथ जुड़े हैं, हो सकता है हर साल में तो अगले साल में और कोई तरीके से करे, इसके अलावा दूसरे भी हेल्थ रिलेटेड हो उनका कोई भी सोशल काम में हम लोग इसको करना चाहते हैं, कार्यगत करना चाहते हैं। सिलवासा में भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह नाइट शो का हुआ था आयोजन। सिलवासा के हवेली ग्राउंड में दिनांक 22 मार्च की रात्रि 8 बजे से भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार पवन सिंह का नाइट शो कार्यक्रम का आयोजन हुआ। अपने चहेते स्टार को देखने के लिए दर्शक आयोजन स्थल पर एकत्रित हुए, जहां पर पवन सिंह ने अपने फिल्म की हीरोइन मधु के साथ स्टेज पर पहुंचे और लोगों का मनोरंजन किया। उन्होंने दर्शकों की पसंद के भोजपुरी गाने सुनाकर सभी का मनोरंजन किया। ज्ञात हो कि पवन सिंह अपनी आने वाली फिल्म माँ तुझे सलाम की शूटिंग दादरा नगर हवेली में कर रहे हैं। उल्लेखनीय है कि आयोजकों ने अनाथ बच्चों के लिए चैरिटी शो करने की बात की गई थी, लेकिन बाद में पवन सिंह को पता चला कि उनके नाम पर नाइट शो किया जा रहा है और प्रोग्राम के नाम से दर्शकों से बड़ी रकम ऐठी जा रही है। अब देखना यह है कि आयोजकों द्वारा अनाथ बच्चों की मदद की जाती है या नहीं। दादरा नगर हवेली प्रशासन द्वारा यह चैरिटी शो के आयोजकों को इस बारे में पूछताछ के लिए बुलाना चाहिए और इसके पीछे सच क्या है उसको उजागर करके जनता के सामने लाना चाहिए, ऐसी मांग दादरा नगर हवेली की जनता कर रही है। अरे चाहे वापी सूरत रहा, चाहे गांव से रहा तुरी में सुंदर यूपी बिहार, हम सरी से मीठ लागे भाषा हमार, अरे सुंदर यूपी बिहार, हम सरी से मीठ लागे भाषा हमार, सारी पकड़ पकड़ के एक एक लोग से 10-10 रुपए छीन लो। मगर हर नजर का मतलब प्यार नहीं हो, हट जानी सब की जा तू सीना।
अभी चल रहा हूँ। आता कुछ नहीं गुजरात के चुनाव होंगे 28 मार्च को। गुजरात भर में से 90 उम्मीदवार होंगे मैदान। प्रसार पालिका की बेदरकारी आई सामने, पालिका के वाहन जर्जरित अवस्था में। गर्मी के मौसम की शुरुआत से पहले ही बस्तर शहर तड़प रहा है पीने के पानी के लिए।